वेलकम बैक टू द चैनल। दिस इज़ योर होस्ट आकाश एंड यू आर वाचिंग टेक टर्बो 96। सो आज हम एक काम करने वाले हैं कि इस बाइक में एक छोटी सी प्रॉब्लम आ रही है। हमने इसके अंदर बैक प्रेशर बनाने के लिए एक हनीकॉम्ब ग्रिल लगाई थी विच कम स्टैंडर्ड विद दिस बेंट पाइप, लेकिन प्रॉब्लम ये आ रही है कि वो शायद उल्टी लगा दी गई है इसके अंदर। जिसको यहाँ पे प्रॉपरली फिट होना था वो इसके अंदर उल्टी लगा दी गई है। और अब प्रॉब्लम क्या आती है कि जब भी इस बाइक को रेव करते हैं तो इट मेक्स एन अनोइंग साउंड। वो एक झंझन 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 टाइप की आवाज़ आती है। तो वो आवाज़ कम करने के लिए आज हम आपके स्लिप ऑन को खोलेंगे और उसके साथ उसको निकाल करके हम लोग अपने इस लॉकटाइट 243 से उसको हम लोग इस बेंट पाइप पे परमानेंटली सील कर देंगे। एंड देन वी वुड सी कि वेदर दिस थिंग वर्क्स in holding that particular honeycomb grill onto its place or it melts with the temperature. So that is what we are going to see. So let's get started. अपना एग्जॉस्ट का क्लैंप बाहर आ चुका है। दिस इज़ हाउ द मड एंड द डर्ट स्टिक्स बिटवीन द क्लैंप एंड दी योर एग्जॉस्ट। थोड़ा सा इसको भी साफ़ कर लेते हैं। अगर खोला ही है तो एक बार इसको भी क्लियर कर लेंगे। एंड जस्ट फॉर दैट कि कोई बोल्ट खोए ना, इसको इसी में फंसा देते हैं फॉर द टाइम बीइंग। ओके, दैट्स परफेक्टली फाइन। सो दिस वाज द प्लास्टिक केसिंग जो इसको स्क्रैचेस से बचाने के लिए आती है, उसको भी निकाल देते हैं। लास्ट टाइम हम नहीं निकाल पाए थे। सो नाउ इट्स ऑल फाइन। सो अब निकालते हैं इस एग्जॉस्ट को। ओके, स्लोली बेबी, स्लोली। वाओ। सो नाउ एज यू कैन सी कि ये चीज़ इसमें होनी चाहिए थी, बल्कि इसमें लगा दी गई है। तो होता क्या है, ये चीज़ झनझनाती व्हेन यू रेव द इंजन हार्ड, तो ये काफ़ी बजिंग साउंड प्रोवाइड करती है। तो एग्जॉस्ट को संभाल के ही साइड में रख देते हैं। लेट्स कीप इट ओवर हियर। ओके, नाउ दैट्स सेफ। सो दिस इज द हनीकॉम्ब ग्रिल आई वाज टॉकिंग अबाउट। ये बेसिकली इट्स नॉट अ कैटलिटिक कन्वर्टर। देयर इज़ अ जनरल प्रिजम्पशन कि ये कैटलिटिक कन्वर्टर होता है, बट इट्स नॉट दैट। इट इज़ सिंपली देयर टू क्रिएट सम सॉर्ट ऑफ बैक प्रेशर। आप अगर देख सकते हो इसको, बहुत बारीक सा मैश होता है इसके अंदर। तो सिर्फ ये बैक प्रेशर के लिए लगाई जाती है और इसलिए इसको कायदे से यहाँ पे लगना चाहिए, इस जगह पे। ये दिस इज़ हाउ इट इज़ सपोज टू बी फिटेड, बट फॉर सम रीज़न इसमें उल्टी लगा दी गई थी। सो नाउ आई एम जस्ट मेकिंग थिंग्स राइट। और दिस टाइम वी आर गोना यूज़ लॉकटाइट। लॉकटाइट यूज़ करके एक बार देखते हैं कि क्या ये इसको इसकी प्लेस पे होल्ड कर सकता है। क्योंकि प्रॉब्लम तब भी आ रही थी जब हार्ड रेव कर रहे थे, तो ये इसको फेंक रहा था। सो उसी चीज़ को रोकने के लिए उल्टा लगा दिया गया था, बट फिर भी वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। सो वी आर गोना अभी ये लॉकटाइट इसमें लगा दिया है, एज यू कैन सी दिस थिंग। और अब ये लग चुका है। सो लेट इट ड्राई। इसको थोड़ी देर सूखने देते हैं एंड वंस इट इज़ ड्राई देन वी विल सी एंड do the rest of the process. So now guys, after 20 to 30 minutes
ये जो हनीकॉम ग्रिल थी इसको हमने चिपका दिया है और ये अच्छे से अपनी पोजीशन होल्ड कर रही है। सो होपफुली अंडर हार्श हीटिंग और जो बैक प्रेशर क्रिएट होगा इसको अपनी पोजीशन होल्ड करनी चाहिए। और बट दैट इज़ समथिंग विच टाइम विल टेल, अभी ये चीज़ नहीं कही जा सकती, बट फॉर नाउ इट इज़ परफेक्टली होल्डिंग ऑन टू इट्स प्लेस। सो अब हम करते हैं इसका वापस फिर से एंड कैन का इंस्टॉलेशन। सो ये हमारा एंड कैन है, इट इज़ क्वाइट हेफ्टी। और एक चीज़ यार, मतलब इसका जो एंड टिप है ये बहुत प्यारा है। दिस इज़ कार्बन फाइबर ग्लॉस फिनिश में, यू कैन सी वंडरफुल। मतलब दिस इज़ द बेस्ट पार्ट जो एग्जॉस्ट पे मुझे लगता है। एंड काफ़ी वेट है, सो वेट रिडक्शन तो आई डोंट थिंक कि कुछ हमें मिला होगा इसमें, बिकॉज स्टॉक भी लमसम इतना ही वेट करता होगा। इट्स नॉट दैट कि मैंने दोनों का वेट चेक किया है, बट हाँ फिर भी इट्स जस्ट एन अजम्पशन बिकॉज इट्स क्वाइट हेफ्टी। और बट अल्टीमेटली इट लीड्स टू अ वेरी गुड बिल्ड क्वालिटी। यू कैन सी एट द काइंड ऑफ वेल्डिंग, दिस इज बेसिकली लेज़र वेल्डिंग, बहुत अच्छे से वेल्ड किया गया है। दिस इज़ अ SS एग्जॉस्ट। सो नाउ लेट्स क्लीन द डर्ट ऑन इट। तो पहले गीले कपड़े से पोंछ लेते हैं इसको, बिकॉज इसके अंदर कभी हम सफाई कर नहीं पाते थे, यहाँ पे वो होल्डिंग बैंड लगे होने की वजह से। बेसिकली इस कपड़े पे पॉलिश लगी हुई है 3M की। सो व्हाट इट विल डू कि जो भी इस पे स्पॉट्स आ गए होंगे उसको ये साफ कर देगा। टेक आवर क्लैंप, अपना क्लैंप उठा लिया भाई, और वापस से फिर वही काम शुरू करते हैं। Now is the time to use your torque wrench. Okay, now it's coming on to its place. इसको थोड़ा सा और हम लोग को टाइट करना पड़ेगा, and then it will be done. तो इस लॉक बोल्ट की ज़रूरत हमें इसलिए पड़ती है क्योंकि ये जो लॉक बोल्ट होता है इसका आप देख लो, इसमें वॉशर यहाँ पे फिट होता है ऑलरेडी। तो बस इसको लगा देते हैं तो ये सिक्योर रहता है, नट उल्टी तरफ नहीं खुल पाता है, क्योंकि वाइब्रेशंस आते हैं और वाइब्रेशंस में डर रहता है कि आपका जो बोल्ट है पीछे वाला वो लूज़ हो जाएगा। सो जस्ट टू सिक्योर इट वी यूज़ इट। Okay baby, just a little more. Okay now, yes, that's fine. So it's now properly bolted. So बस एक बार इसको क्रैंक करके देखते हैं थोड़ा सा। Let's crank the engine और देखते हैं क्या रिजल्ट मिल रहा है। Okay, I won't be revving it for now because अभी हो सकता है वो सूखा ना हो और मैं रेव कर दूं तो वाइब्रेशन से वो बाहर आ जाए। बट डेफिनेटली इसमें एक चीज़ का बहुत बड़ा फ़ायदा है, जो छन छन की आवाज़ थी वो ख़त्म हो चुकी है बिल्कुल। स्विच इट ऑफ। सो अब हमारे पास सिर्फ एक काम रह जाता है, वो है ये जो आपकी स्प्रिंग्स होती हैं। ऑल्दो जब एक बार ये एग्जॉस्ट बोल्ट हो जाता है तो इनकी कोई ख़ास ज़रूरत नहीं होती, बट इनको सिर्फ इसलिए लगाया जाता है ताकि इन केस अगर आप जैसे बहुत हाई रेव कर रहे हो तो जो वाइब्रेशंस होती हैं दे सिंक्रोनाइज विद दी जिसको आप अगर रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी आपने अगर सुना हो
तो ये बहुत कम ही लोग जानते हैं कि आखिर इन स्प्रिंग्स का काम क्या होता है। तो इनका बेसिकली काम ये होता है कि जो रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी क्रिएट हो जाती है उसको कर्टेल करने का। दे एक्ट एज अ शॉक एब्जॉर्वर्स। जो ओरिजिनल सिस्टम होता है उसमें यही काम होता है इसका। So this is the second स्प्रिंग। इसको भी ज़रा सा थोड़ा सा साफ़ कर देते हैं। ऑल्दो इट इज़ एडवाइजेबल कि एवरी ईयर एंड हाफ के अंदर अंदर इनको आप रिप्लेस करवा लीजिए। इसमें जंग लग ही जाती है, डजेंट मैटर आप कितना केयर करते हो, क्या करते हो। Easy, baby, easy. This is now secured. Now the last one. Okay, baby. Easy. Okay, now. Okay, now. Easy. Yeah. So now we have both the spring loaded and they are securing this end can properly. Wow. So guys, this is what this video was all about. So we have sorted out the problem which we were facing. There was a buzzing sound coming from the end can because of that honeycomb grill. तो अब वो प्रॉब्लम एकदम ख़त्म हो चुकी है। So thank you for watching and staying with me. अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। इट हेल्प्स अ लॉट। थैंक यू। Like, share and subscribe for awesome contents.